आप लोग खुद देखो भाई, स्पीड यहाँ पे हम लोग की पहुँच चुकी है 115। देखो कितनी हाई स्पीड है। एंड यहाँ पे भी एकदम क्लियर आवाज गाइस आप लोग को देखने के लिए मिल रही होगी। सो व्हाट्स अप गाइस, कैसे हो सब? आई होप सब बढ़िया होगे। सो गाइस, यहाँ पे आज की वीडियो काफी इंपॉर्टेंट रहने वाली है, स्पेशली मोटो व्लॉगर्स के लिए, क्योंकि गाइस यहाँ पे मोस्टली मोटो व्लॉगर्स जो प्रॉब्लम फेस करते हैं वो है विंड ब्लास्ट, यानी कि हवा की फड़फड़ बहुत ज्यादा आ रही है हेलमेट के अंदर। जब आप लोग हेलमेट में कुछ भी बोल रहे हो या आप लोग अपनी ऑडियंस तक कुछ भी मैसेज पहुंचाना चाह रहे हो, वो चीज़ क्लियरली नहीं जा पा रही है, ऑडियो में बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही है जाने में। सो गाइस, यहाँ पे प्रॉब्लम बहुत सारे लोग इसको फेस कर रहे हैं, तो मैंने सोचा एक प्रॉपर वीडियो बना देता हूँ। एंड गाइस, यहाँ पे ये प्रॉब्लम किस वजह से होती है, वो पूरी रीजंस एंड किस तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हो, वो सारी चीज़ें गाइस इस वीडियो में बताने वाला हूँ। इनफैक्ट इस चीज़ को अप्लाई करके दिखाऊंगा मैं आप लोग को, बाइक के ऊपर भी राइड करके दिखाऊंगा, इवन हाई स्पीड में 100, 120, 130 की स्पीड पे गाइस आप लोग को बिल्कुल लाइव टेस्ट करके दिखाऊंगा, आवाज़ बिल्कुल क्लियर आएगी। तो गाइस, यहाँ पे हम लोग सबसे पहले देखते हैं प्रॉब्लम आती किस वजह से है। सो गाइस, यहाँ पे सबसे पहली चीज़ है जो कि हम लोग की माइक की क्वालिटी। आप लोग किस क्वालिटी का माइक यूज़ कर रहे हो, इनफैक्ट कौन सा माइक यूज़ कर रहे हो। मार्केट में काफ़ी सारे माइक्स आते हैं, जैसे कि 100 रुपये में आता है, 200 में, 300 में। वायरलेस वाला माइक यूज़ कर रहे हो या वायर्ड माइक यूज़ कर रहे हो, गाइस यहाँ पे सबसे पहला मेन रीज़न होता है हम लोग का ये। अच्छा। तो गाइस, यहाँ पे जो दूसरी चीज़ है वो है हम लोग का हेलमेट। हेलमेट जो है गाइस मेन रोल प्ले करता है हवा के ऊपर। कुछ इस तरीके का हेलमेट मैं भी पहले यूज़ करता था, जिसके अंदर सीधी हवा भाई अंदर ही जाती थी और कहीं जाती नहीं थी। एंड माइक में बिल्कुल भी प्रॉपर यहाँ पे मज़ा नहीं आता था भाई, ऑडियंस को भी प्लस मेरे को भी, जब मैं एडिट करता था बिल्कुल मज़ा नहीं आता था। सो गाइस, यहाँ पे हेलमेट भी हम लोग का बहुत बड़ा एक वो है फैक्टर, जो कि विंड नॉइज के पीछे है। ठीक है। तो भाई उसके बाद हम लोग की जो चीज़ है वो है एडिटिंग सॉफ्टवेयर। आप लोग कौन सा एडिटिंग सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हो वीडियोस को एडिट करने के लिए, उसके अंदर प्रॉपर टूल्स हैं या नहीं है, नॉइज़ को हटाने के लिए या फिर अपनी जो प्रॉपर वॉइस है उसको एनहांस करने के लिए। अगर आप लोग अच्छा एडिटिंग सॉफ्टवेयर यूज़ नहीं कर रहे हो तो गाइस आप लोग की नॉइज़ वो जैसी वीडियो के अंदर आई है वैसे ही आप लोग उसको एक्सपोर्ट जब वीडियो करोगे तो वैसे ही उसके अंदर मिलेगी। समझ गया। तो गाइस, यहाँ पे एडिटिंग सॉफ्टवेयर के बाद जो चीज़ है वो है कैमरा। आप लोग कौन सा कैमरा यूज़ कर रहे हो, कैमरे की जो क्वालिटी है वो कैसी है, क्योंकि गाइस जो मेन आवाज़ जाती है वो कैमरे के थ्रू ही जाती है, क्योंकि कैमरे में आप लोग माइक लगाते हो। जैसे मेरे पास एक ये एक्शन कैम है, उसी के साथ में गोप्रो। सो गाइस, दोनों की क्वालिटी में ज़मीन आसमान का अंतर है, तो विंड नॉइस इस पर भी डिपेंड करती है इसका माइक कैसी आउटपुट दे रहा है प्लस इसका माइक कैसा आउटपुट दे रहा है। अच्छा। एंड गाइस, यहाँ पे जो लास्ट चीज़ है वो है हम लोग की माइक की पोजीशन। आप लोगों ने हेलमेट के अंदर कहाँ पे माइक लगाया हुआ है, बिल्कुल मुंह के आगे अगर आप लोग रखोगे तो गाइस उसमें तो फड़फड़ आनी है, ऑब्वियस सी बात है, आप लोग की आवाज़ क्लियर नहीं जाएगी। बात तो सही है। एंड बहुत लाउड आवाज़ जाएगी, अजीब सी वॉबल होती हुई आवाज़ जाएगी, एंड विंड भी सीधा अंदर से यहाँ से जाएगी। तो कुछ ये 5 फैक्टर्स थे गाइस जिसके ऊपर विंड नॉइस वगैरह ये चीज़ होती है। एंड अब हम लोग बात करने वाले हैं किस तरीके से हम इसको हटा सकते हैं, कहाँ हम लोग को माइक वगैरह हेलमेट के अंदर लगाना चाहिए, सारी चीज़ें गाइस अब मैं दिखाने वाला हूँ अपने सेटअप के ऊपर। आप लोग पीछे देख पा रहे होंगे मेरे 2 हेलमेट्स रखे हुए हैं, एंड सेटअप करके दिखाता हूँ गाइस अभी मैं एक के अंदर किस तरीके से आप लोग माइक लगा सकते हो, कैसा माइक, कैसी चीज़ें आप लोग को सस्ते में मिल जाएंगी, सारी एसेसरीज वगैरह आप डिस्कस करते हैं। तो लेट्स गो। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। तो गाइस, यहाँ पे सबसे पहली चीज़ आप लोग अच्छी क्वालिटी का माइक यूज़ करो। ज़रूरी नहीं है आप लोग यही माइक यूज़ करो, मैं गाइस सोनी का LB1 यूज़ करता हूँ। ज़रूरी नहीं है आप लोग यही यूज़ करो, 500 to 600 की रेंज में अच्छे माइक्स आ जाते हैं मानो वगैरह के, एंड काफ़ी अच्छा वहाँ पे साउंड का आउटपुट हम लोग को देखने के लिए मिलता है। पहले मैंने भी 1-2 बार उसको यूज़ किया है, एंड काफ़ी अच्छा आउटपुट गाइस यहाँ पे हम लोग को देखने के लिए मिलता है। तो आप लोग एक अच्छा सा माइक परचेज करो। अगर गाइस आप लोग को चाहिए होगा मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा अच्छे अच्छे माइक्स के, एंड जो मेरा माइक है सोनी का LB1 इसका भी डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, आप लोग वहाँ से उसको परचेज वगैरह कर सकते हो। तो गाइस, यहाँ पे सबसे पहली चीज़ आप लोग एक अच्छा सा माइक परचेज करो। ठीक है। तो गाइस, यहाँ पे माइक लेने के बाद मैं हेलमेट ही लेके आ चुका हूँ भाई, दिखाता हूँ मैं माइक कहाँ पे लगाना है। मेन चीज़ गाइस ये है कि आप लोग माइक लगा किस जगह पे रहे हो। आप लोगों ने बिल्कुल आगे रख दिया इस जगह पे माइक अंदर की साइड में, तो ऑब्वियस सी बात है यार वहाँ पे फड़फड़ आनी है। तो सबसे पहले गाइस मैं आप लोग को पोजीशन दिखाता हूँ किस जगह पे आप लोग को माइक लगाना है। सो गाइस, आप लोग हेलमेट देख पा रहे होगे, इसमें गाइस यहाँ पे ये जो गाल के साइड में पैडिंग आती है ना, इधर वाली साइड में आप लोग को माइक लगाना चाहिए। आप लोग देख पा रहे होगे मेरा माइक इधर वाली साइड में है, आप लोग गाइस इधर वाली साइड में भी लगा सकते हो। ये जो स्ट्रैप आती है गले वाली, इसके नीचे गाइस आप लोग को माइक को प्लेस करना है कुछ इस तरीके से। आप लोग देख पा रहे होगे मैंने लगा रखा है, आप लोग को हटा के भी दिखा सकता हूँ। ये देखो गाइस, ये माइक है, एंड ये पैडिंग के अंदर कुछ इस तरीके से आप लोग को लगा देना है। यहाँ से आप लोग की काफ़ी गाइस विंड नॉइस रिड्यूस हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पे हवा डायरेक्ट लगेगी नहीं, एंड आप लोग के बिल्कुल गाल के पीछे रहेगा ये,
तो आवाज़ बिल्कुल क्लियर जाएगी, प्लस हवा इसके अंदर जा ही नहीं पाएगी। और बिल्कुल यहाँ से पैक हो जाता है गाइस हेलमेट, तो यहाँ पे जब हवा अंदर नहीं जाएगी तो विंड नॉइज जाएगी ही नहीं। तो भाई यहाँ पे माइक तो हम लोगों ने अच्छी पोजीशन पे लगा लिया, लेकिन इसके बाद भी हम लोग को कुछ चीज़ें करनी होती हैं। एक चीज़ आती है डेड कैट, जो कि गाइस माइक के ऊपर लगाई जाती है ताकि डायरेक्ट हवा उसके ऊपर ना लगे, या डायरेक्ट जो हम लोग बोल रहे हैं आवाज़ वो डायरेक्ट उसके ऊपर ना लगे। अगर आप लोग डेड कैट यूज़ नहीं कर रहे हो तो कोई कपड़ा होगा घर में, कपड़े को माइक के ऊपर लपेट लेना। देखो मैं दिखाता हूँ भी किस तरीके से आप लोग को ये काम करना है। सो गाइस यहाँ पे ये चेक करो, ये मेरा माइक है एंड इसके ऊपर मैंने यहाँ पे कपड़ा लगाया हुआ है, डेड कैट मेरे पास में भी नहीं है। एंड उसके ऊपर रबर बैंड से इसको गाइस लगाया हुआ है ताकि ये कहीं पे हिले नहीं कपड़ा वगैरह, एंड अंदर अच्छे से फिक्स रहे एक जगह पे। तो कुछ इस तरीके से आप लोग, अगर आप लोग के पास डेड कैट नहीं है तो आप लोग कपड़ा लगा सकते हो माइक के ऊपर, लेकिन काफ़ी अच्छे लेवल में लगाना गाइस। देखो कितना मोटा लेवल है इसका, कुछ इस तरीके से मैंने इसके ऊपर लगा रखा है ताकि हवा वगैरह ना जाए। तो आप लोग अगर डेड कैट खरीदना चाहो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ से खरीद सकते हो। अदरवाइज़ कपड़ा लगा के भी आप लोग माइक के ऊपर चला सकते हो, हवा इससे नहीं जाती है अंदर। जो काम डेड कैट करती है वही ये कपड़ा कर देता है। सो गाइस यहाँ पे हम लोगों ने अच्छा माइक भी ले लिया, उसके ऊपर कपड़ा वगैरह जो लगाना था वो भी लगा दिया, एक अच्छी पोजीशन पे भी हम लोगों ने अपने माइक को लगा दिया। लेकिन गाइस यहाँ पे अब जो इसमें मेन चीज़ है वो है हम लोग का हेलमेट। हम लोग का हेलमेट कुछ इस तरीके का होना चाहिए कि उसमें पैडिंग थोड़ी ज़्यादा हो, एंड आप लोग की जो चीक्स वाला पैटर्न है, गाल वाला, वो थोड़ा सा दबा दबा रहे ताकि हवा यहाँ से अंदर नहीं जाए। और जब आप लोग का माइक ना इस पोजीशन पे आएगा हेलमेट के अंदर, तो आप लोग बोलोगे तो वहाँ से हवा जाएगी ही नहीं, तो विंड नॉइज़ का कोई मतलब बनता ही नहीं है। तो हेलमेट आप लोग बहुत अच्छा सा परचेज करो, क्योंकि वन टाइम इन्वेस्टमेंट है। आप लोग एक बार हेलमेट लोगे एंड उसको चेंज करोगे नहीं, क्योंकि मैंने तो 2 फिर भी ले रखे हैं, आदमी एक ही हेलमेट रखता है। आप लोग एक्सॉर का कोई सा भी हेलमेट ले सकते हो, सब में एकदम बेस्ट पैडिंग आप लोग को देखने के लिए मिलती है। सस्ता सा हेलमेट भी गाइस अगर आप लोग लोगे तो कम से कम भी 1500 2000 तक का पड़ता है। बात तो सही है। थोड़े पैसे और डाल के आप लोग थोड़ा महंगा हेलमेट ले सकते हो, जिसमें आप लोग को पैडिंग अच्छी मिलेगी एंड विंड नॉइज़ का कोई सवाल ही नहीं बनता है। एंड इसी के साथ में गाइस यहाँ पे कुछ लोग जो ना हेलमेट ऐसे ही पहन लेते हैं, नॉर्मल जैसे है ऐसे ही पहन लिया। आप लोग ना बेला चावा का यूज़ करा करो, ऐसे ही बोलते हैं या नहीं, ये कुछ इस तरीके का होता है भाई। ये है, इसका भी परचेज लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूँ, पहन के दिखा देता हूँ। देखो एक बार आप लोग को ये। सो गाइस यहाँ पे कुछ इस तरीके का रहता है हेलमेट के अंदर, आप लोग इस तरीके से रहते हो एंड आइज वाला पोर्शन इतना ओपन रहता है, और हेलमेट में आप लोग के कान वगैरह नहीं मुड़ते हैं, प्लस जो आवाज़ है वो यहाँ से निकलती है, तो थोड़ी सी जो फटने वाली आवाज़ होती है वो इसके अंदर रुक जाती है, एंड माइक में एकदम प्रॉपर एंड क्लासी आवाज़ जाती है। आप लोग इसका यूज़ करके देख सकते हो, आप लोग को इससे 110% जो विंड नॉइज़ है वो रिड्यूस होगी ही होगी। एंड पैडिंग वाला हेलमेट ज़रूर से यूज़ करना। सो गाइस यहाँ पे हम लोग का एक पॉइंट और है जो कि लास्ट पॉइंट है, वो है गाइस यहाँ पे एडिटिंग सॉफ्टवेयर। एडिटिंग सॉफ्टवेयर गाइस आप लोग फ्री वाला भी यूज़ कर सकते हो, फ्री वाले में भी ऑप्शंस मिलते हैं, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। आप लोग गाइस यहाँ पे कैप कट ले सकते हो, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोग यूज़ कर सकते हो, VPN वगैरह लगा के। VPN का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड विंडोज़ के अंदर आप लोग इसको आराम से यूज़ कर सकते हो। एंड अगर आप लोग इसमें मैकबुक में एडिट कर रहे हो तो iMovie वगैरह ये सब यूज़ करके आप लोग आराम से कर सकते हो। एंड कैमरे का अगर आप लोग का बजट नहीं है तो कोई भी लो बजट कैमरा ले सकते हो, या सेकेंड हैंड GoPro वगैरह ले सकते हो, क्योंकि आप देखो GoPro की जो ऑडियो या वीडियो क्वालिटी है ना बेस्ट है, एंड स्टेबलाइजेशन एकदम एक नंबर है। तो देखो थोड़ा सा खर्चे वाला प्रोसेस है मोटो व्लॉगिंग, आप लोग को पहले से पता है, बाइक एंड ये GoPro एंड माइक ऑल ये सारी चीज़ें होती है। वन टाइम इन्वेस्टमेंट है भाई, एक बार करो एंड आगे फिर आप लोग को लगाने की ज़रूरत नहीं है। एंड एक चीज़ और गाइस, यहाँ पे जो एप्पल से मतलब कि फ़ोन लगा के आईफोन में वाइड एंगल करके रिकॉर्ड करते हैं, अगर वो लोग अपने एयरपोर्ट्स वगैरह से रिकॉर्ड कर रहे हो ना, तो देखो मेरे पास एक चीज़ है, ये कन्वर्टर है एप्पल का। इसमें गाइस इसे एप्पल के मतलब आईफोन में लगाओ एंड इधर वाले साइड से ना इसमें क्या है कन्वर्टर में माइक लगा लो। माइक थोड़ा मानो वगैरह का अच्छी क्वालिटी का ले लेना, एंड डेड कैट वगैरह जो भी सारी चीज़ें मैंने बताई हैं, कपड़ा वगैरह, और अच्छे से हेलमेट में पैडिंग वगैरह लगा के यूज़ कर लेना। पहले मैं यूज़ करता था गाइस iPhone 11 Pro से मैं व्लॉग करता था, तो फिलहाल टाइम पे आप लोग उसको यूज़ कर सकते हो। इफ़ आप लोग कैमरे की साइड नहीं जा रहे हो, फ़ोन से ब्लॉगिंग कर सकते हो, कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन कन्वर्टर ले लेना एंड माइक के ऊपर वही कपड़ा वगैरह कुछ भी लगा रहे हो वो सब लगा लेना, ताकि आप लोग की विंड नॉइस नहीं आए एंड आवाज़ की क्वालिटी एकदम क्लियर आए। सो गाइस यहाँ पे आप ये सारी चीज़ें करने के बाद, ये सारी जो हमने बताई है इतनी कथा, इसको गाइस टेस्ट करने का टाइम है। हम लोग अब देखते हैं कि ये कितनी चीज़ हम लोग की काम करती है। देखो सारी चीज़ें मैंने हेलमेट में पहले से लगा रखी हैं, GoPro और उसका अडेप्टर, और माइक आप लोग को पता ही है भाई, सोनी का LV1 है हमारे पास। इसी के साथ में गाइज यहाँ पे हेलमेट एक्सॉर का रहने वाला है, और माइक की पोजीशन यहाँ पे रहने वाली है चीक के साइड में, और इसी के साइड में माइक के ऊपर हम लोगों ने लगा रखा है कपड़ा।
अब गाइस हम लोग इसको टेस्ट करने वाले हैं बाइक के ऊपर, तो मिलते हैं सीधा बाइक के ऊपर। A few moments later. सो आ चुके हम लोगों ने बाइक के ऊपर, चेक करो यहाँ पे रात हो चुकी है एंड फिलहाल टाइम पे हम लोग दिल्ली रोड के ऊपर। यहाँ पे एक्चुअली हम लोग बाइक अच्छे से भगा सकते हैं एंड 100-120 की स्पीड में हम लोग चेक कर सकते हैं कैसी आवाज़ आ रही है। तो फिलहाल टाइम पे मैं माइक वगैरह ठीक से कर लेता हूँ और कैमरा थोड़ा सा ठीक से एडजस्ट कर लेता हूँ और उसके बाद में भगाते हैं भाई, दिखाते हैं कैसी आवाज़ आने वाली है। वाइजर कर लेते हैं बंद। तो गाइस यहाँ पे चेक करो नॉर्मल ट्रैफिक के अंदर कुछ इस तरीके की आवाज़ आ रही है और ये देखो बाइक को एक्सेलरेट करना और साइड में जितने भी मतलब नॉइस रहती है ना सड़क के ऊपर, आप लोग देखते जाओ। ये देखो आप लोग को ना भाई आवाज़ एकदम क्लियर आ रही होगी, ऐसा नहीं है कहीं पे आवाज़ दब रही है या कुछ। आप लोग खुद देखो भाई स्पीड यहाँ पे हम लोग की पहुँच चुकी है 115, देखो कितनी हाई स्पीड है एंड यहाँ पे भी एकदम क्लियर आवाज़ गाइस आप लोग को देखने के लिए मिल रही होगी। अभी तो मैं फ़िलहाल टाइम पे जब एडिट करूँगा तब सुनूंगा, लेकिन आप लोग सुनो, देखो गाइस हवा भी आ रही है एंड सारी चीज़ें एंड आवाज़ देखो कितनी क्लियर है। दोबारा से गाइस एक बार चेक करते हैं, ये देखो गाइस क्लियर आवाज़ आ रही होगी एकदम एंड बाइक की जो एक्सेलरेशन की वो है ना आवाज़, वो बहुत ही ज़्यादा प्यारी आती है। देखो भाई कितनी प्यारी आवाज़ आ रही होगी भाई। चेक करो यहाँ पे दिल्ली रोड कितनी सुंदर बना रखी है इन लोगों ने, सारे में लाइट्स वाइट्स लगा रखी है भाई। हाइपर राइड हम लोग की यहाँ पे चलती हुई, चेक करो यार। अगर आप लोगों ने ना ये सारी चीज़ें कर ली, माइक जैसे मैंने बताया ये सारी चीज़ें इस हिसाब से लगा लिए, तो आवाज़ एकदम क्लियर हो जाएगी गाइस। आप लोग किसी भी तरीके का सेटअप यूज़ कर रहे हो, मतलब मोबाइल वाला कर रहे हो या GoPro या कुछ भी एक्शन गेम वाला यूज़ कर रहे हो, एकदम क्लियर हो जाएगी आवाज़, उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। आप लोग देख पा रहे होगे, देखो अब भी क्लियर है एकदम। एंड देखो यहाँ पे ना स्पीड हम लोग की बढ़ती जा रही है, 105 हो चुकी है गाइस, 107 एंड यहाँ पे 113 की स्पीड है, 114 की एंड एकदम क्लियर गाइस यहाँ पे आवाज़ है। आप लोग अगर सुपर बाइक है आप लोग के पास जो कि 150 प्लस या कुछ ऐसे जाती तो गाइस ये भी है, लेकिन यहाँ पे भगा नहीं सकते, इतनी जगह नहीं है एंड इतनी आवाज़ पे इतनी स्पीड पे भी अगर आप लोग बोल रहे हो कुछ तो एकदम क्लियर गाइस आप लोग की आवाज़ रहने वाली है। सो गाइस यहाँ पे कुछ यही रीजंस होते हैं जिसकी वजह से हम लोग की वीडियो में विंड नॉइस वगैरह ये सारी चीज़ें आती हैं एंड आप लोग इसको इन सारे जो मैंने चीज़ें बताई हैं आप लोग इनसे इसको सॉल्व कर सकते हो। मैंने आप लोग को लाइव प्रूफ दिखाया है। तो वीडियो मजा आया तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे पहली बार आ रहे हो सब्सक्राइब कर लेना। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा एंड टेक केयर।